नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार, कंसल्टेंट चेस्ट फिजिशियन एंड डायबिटोलॉजिस्ट एट लाइफलाइन हेल्थ केयर पटना। आज मैं बात करूंगा खांसी में ब्लड आना, जो एक कॉमन प्रॉब्लम है, ये कितना गंभीर हो सकता है और इसमें आपको क्या करना चाहिए। तो खांसी में ब्लड आना को हेमोप्टिसिस कहते हैं। हेमोप्टिसिस मीन्स कफिंग आउट ऑफ ब्लड। तो ये एक अलार्मिंग मेडिकल कंडीशन है, ये एक विशेष डिजीज का इंडिकेटर हो सकता है। इसलिए कंसल्टेंट चेस्ट फिजिशियन से अवश्य मिलना चाहिए ताकि प्रॉपर आपका क्लिनिकल एग्जामिनेशन हो सके और प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन भी हो सके। लेकिन इससे पहले एक दो डिफरेंस देख लेना है कि कहीं अगर वॉमिटिंग में तो ब्लड नहीं आ रहा है, अगर वॉमिटिंग में ब्लड आ रहा है वो हेमाटेमेसिस हो जाता है, वो गैस्ट्रो से रिलेटेड बात हो जाती है। ये कफ में अगर ब्लड आ रहा है ये हेमोप्टिसिस है, चेस्ट फिजिशियन से मिलने की ज़रूरत है। इसमें क्लिनिकल एग्जामिनेशन के करस्पॉन्डिंग हम लोग बहुत सारा डिजीज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। हेमोप्टिसिस के साथ साथ अगर फीवर आ रहा है, लो ग्रेड फीवर, परसिस्टेंट फीवर आ रहा हो, रात में पसीना आ रहा हो जिसको कि नाइट स्वेट्स बोलते हैं, वेट लॉस का हिस्ट्री हो, पेशेंट पतला दुबला हो, तो दिस इज सजेस्टिव ऑफ पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस। अलग क्या हो सकता है कि अगर पेशेंट को स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लड रिपीटेडली आ रहा हो लॉन्ग टाइम के लिए, तो दिस इज सजेस्टिव ऑफ लंग कैंसर। अदर केसेस क्या हो सकता है, रस्टी कलर का स्प्यूटम आ सकता है जिसमें डार्क ब्राउन कलर का स्प्यूटम आ रहा हो, ये न्यूमोकोकल निमोनिया का फीचर हो सकता है। कभी कभी मैसिव अमाउंट ऑफ ब्लड अगर स्प्यूटम में आ रहा हो तो दिस इज ड्यू टू ब्रोंकिक्टेसिस और इंट्राकैविटरी माइसिटोमा हो सकता है, क्योंकि इसमें पहले हिस्ट्री लेते हैं कि पास्ट हिस्ट्री ऑफ ट्यूबरक्लोसिस हो या पास्ट हिस्ट्री ऑफ निमोनिया हो, वो कैविटरी लीजन डेवलप करता है, फिर माइसिटोमा हो सकता है। तो ये सारा क्लिनिकल एग्जामिनेशन के करस्पॉन्डिंग हम लोग सोचते हैं किस डायरेक्शन में हमको जाना चाहिए, और आगे हम लोग समझते हैं कि इसका कारण क्या क्या हो सकता है। तो इसके लिए पहले लंग का नॉर्मल एक स्ट्रक्चर को हम लोग समझते हैं। तो बेसिकली क्या है कि फेफड़ा में एक एयर पाइप होता है, ये एयर पाइप है जो कि फर्दर स्मॉल में ब्रांच में डिवाइड कर जाता है, लेफ्ट एंड राइट साइड में, फिर और स्मॉल में जाता है। ये ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री हुआ, दिस इज ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री। ये दोनों पार्ट में ये फेफड़ा है जिसको कि लंग पैरेन्काइमा कहते हैं। सेंटर में ये हार्ट हो गया और इसमें वस्कुलेचर भी होता है, लंग वस्कुलेचर होता है। तो डिजीज़ कहाँ कहाँ हो सकता है, तो अगर ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री को इन्वॉल्व कर रहा हो तो ट्रैकियोब्रोंकियल ट्री में हमारा ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा का हो सकता है, ब्रोंकिक्टेसिस हो सकता है या एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो सकता है। अगर लंग पैरेन्काइमा के इन्वॉल्वमेंट के कारण अगर हो रहा हो, जैसा कि इसमें हम देख रहे हैं अभी कि इसमें बाइलेटरल आप देख सकते हैं कि ये धब्बा धब्बा दिख रहा है, ये बाइलेटरल इन्वॉल्वमेंट है, इन्फिल्ट्रेशन है, ट्यूबरकुलर इन्फेक्शन का पेशेंट का इन्फेक्टेड पेशेंट है, उसका एक्सरे है ये। तो इसमें पैरेन्काइमा का इन्वॉल्वमेंट में या तो ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है या फंगल इन्फेक्शन के कारण माइसिटोमा हो सकता है, निमोनिया का पिक्चर हो सकता है। अगर लंग वास्कुलेचर का इन्वॉल्वमेंट है तो ये पल्मोनरी इन्फार्क्ट हो सकता है या गुडपास्चर सिंड्रोम हो सकता है, पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा हो सकता है। कभी कभी हेमोप्टिसिस कार्डियक काउज से हो सकता है, जैसे माइट्रल स्टोनोसिस में हो सकता है, एक्यूट लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर में हो सकता है। कभी कभी ब्लड रिलेटेड डिजीज़ होता है, ब्लड रिलेटेड डिजीज़ जैसे क्लॉटिंग फैक्टर से रिलेटेड हेमोफीलिया हो सकता है, ब्लड कैंसर में भी आ सकता है। ये एक्सरे आप देख सकते हैं, इसमें बेसिकली ये पेशेंट था जो कि कैचेक्सिक लुक का था, 22 साल का, आप नाम देख सकते संजीव कुमार, 22 ईयर का ईयर एज है। इसका कफिंग का हिस्ट्री था, स्प्यूटम आ रहा था, बलगम आ रहा था। इसका एक्सरे इस तरह से मिला और इसका बलगम जांच करवाया तो बलगम में इसका एसिड फास्ट बेसलाई देखा गया और वो सेंसिटिव ट्यूबरक्लोसिस था। उसका ट्रीटमेंट देने के बाद पेशेंट काफ़ी ठीक हो गया। आते हैं कि इसके लिए क्या क्या हम लोग इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए ताकि इसका डेफिनेटिव डायग्नोसिस, ये सब जितना था सारा डिफरेंशियल डायग्नोसिस था जो हम लोग डाउट करते हैं, ब्रेन में सोचते हैं कि ये हो सकता है। अब डेफिनेटिव डायग्नोसिस बनाने के लिए, क्योंकि प्रॉपर ट्रीटमेंट देना है, इसके लिए प्राइमरी तो जैसे कि हमने किया कि चेस्ट एक्सरे किया, एक्सरे होना चाहिए। एक्सरे में अगर क्लियर नहीं हो रहा है तो सीटी स्कैन होना चाहिए, कॉन्ट्रास्ट डाल के भी डालना भी पड़ सकता है। स्प्यूटम का एग्जामिनेशन होना चाहिए, स्प्यूटम फॉर AFB जिसको कि एसिड फास्ट बेसलाई कहते हैं, जो कि ट्यूबरक्लोसिस का बेसलाई होता है। उसका एक अदर टेस्ट हम लोग जीन एक्सपर्ट टेस्ट कराते हैं जो बताता है ट्यूबरक्लोसिस का इन्फेक्शन हो या रेजिस्टेंस ट्यूबरक्लोसिस, अगर रिफाम्पिसिन से रेजिस्टेंस हो तो वो डिनोट करता है उसको। तो MDR को भी हम लोग रूल आउट कर सकते हैं। स्प्यूटम में फंगल एग्जामिनेशन के लिए भी भेजना चाहिए।
अदर टेस्ट ब्लड से रिलेटेड हम लोग CBC करते हैं, कंप्लीट ब्लड सेल काउंट, ESR, CRP, क्लॉटिंग पैरामीटर्स करवाते हैं, और या फंगल इन्फेक्शन के लिए पैरामीटर कुछ ABPA पैनल करवाते हैं। एलर्जिक ब्रोंकोपल्मोनरी एस्परजिलोसिस का हो तो ABPA का पैनल होता है, वो करवाते हैं। अगर इन सारे टेस्ट के बाद भी नहीं पता चल रहा हो वो चीज़, तो उसको एक ब्रोंकोस्कोपी भी कराना पड़ सकता है, जिसमें कि एंडोस्कोपिक प्रोसीजर है। उससे एंडोस्कोपी से ट्रैकोब्रोंकोमेट्री में हम लोग देखते हैं और उसमें डिजीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं। जब अगर प्रॉपर डायग्नोसिस बन जाता है तो उसके करस्पॉन्डिंग ट्रीटमेंट देना है, पेशेंट रिकवर करते हैं। थैंक यू सो मच।